बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज 6 जिला को अलर्ट घर बाहर थे सावधान कालबैशाखी आज 6 जिला को अलर्ट जारी कला विभाग यह सब जिले में कुआपथर सहित वर्षा सतर्क सूचना जाना क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान को भिडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेरे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेरे कालबैशाखी नहीं आज 6 जिला को अलर्ट बाहर को जीवार प्लान करते बातिल कालबैशाखी नहीं आज 6 जिला को अलर्ट जारी करिपाग विभाग बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर जिले में कुआपथर सहित वर्षा पवन होगा नहीं संभावना रही कम रहिबो कालबैशाखी वर्षा प्रभाव उत्तर ओडिशार केतेक स्थान में भारी वर्षा पवन संभावना वज्रपात नहीं 12 जिला को अलर्ट जारी तेज आसंता 4 ରୁ 5 दिन पर पुणी बढ़ ताती आज पूर्वापेक्षा कम रहिबो कालबैशाखीर वर्षा प्रभाव उत्तर ओडिशा रे होई पारे कालबैशाखी वर्षा उत्तर ओडिशा और उपकूल ओडिशा को कर अलर्ट ए राज्यर 12 जिला को वज्रपात नहीं येलो अलर्ट जारी कर विभाग तेज केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जाजपुर कटक खोर्धा जगतसिंहपुर पुरी को दि जाए अलर्ट आसंता 4 ରୁ 5 दिन धीरे धीरे ताती बढ़ियो बोली कहिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तेबे आसंता 27 तारिख पर पागरे परिवर्तन आसिया सहित तापमात्रा धीरे धीरे बढ़ियो बोली अनुमान करिछि विभाग गतकाली मयूरभंज रे कुआपथर वर्षा पर स्थाने स्थाने परिस्थिति बेहाल हो पड़ी कुआपथर वर्षा होगा नहीं अलर्ट जारी होता बेले एते बड़ आकार कुआपथर वृष्टि जो जिले में व्यापक क्षयक्षति होता देखा मिली सेबड़े विभिन्न जिले में झड़ वर्षा सांग को कुआपथर वृष्टि होगा जो धान फसल अधिक प्रभावित होता बेले गछर आंब झड़ी पड़ी नष्ट होता देखा मिली चाषी कूल हताश होता देखा जाउछे।